फ्रेंड्स, अभी हम बात करने वाले हैं मैनकाइंड कंपनी के अस्थाकाइंडल सिरप के बारे में। इसके अंदर कॉम्बिनेशन होता है लियोसाल्बुटामोल सल्फेट, एम्बरोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एंड ग्वाइफेंसिन एक्सपेक्टोरेंट। यदि आप में से किसी के गले में इन्फेक्शन हो गया है, खांसी है, पसली सी चलती है, सांस की नली में कोई इन्फेक्शन हो गया है, बार बार छींक आ रही है, धसका है, किसी भी तरह की इस तरह की कोई शिकायत है, ये अस्थाकाइंडल बहुत अच्छे तरीके से काम करता है, लेकिन डॉक्टर की सलाह के बगैर यूज ना करें।